बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। प्राइम कंप्यूटर कॉलेज की जानब से मोहम्मद अजीम आपकी खिदमत में हाज़िर है। डियर स्टूडेंट्स, आज हमारी बेसिक कंप्यूटर कोर्स की दूसरी क्लास है। इस क्लास के अंदर हम जानेंगे टाइपिंग स्पीड कोर्स किस तरह से कंप्लीट किया जाएगा। आज की इस क्लास में मैं आपको बताऊंगा कि टाइपिंग किस तरह से की जाती है, टाइपिंग करने का सही तरीका कौन सा है, कीबोर्ड पर किस तरह से हाथ रखे जाते हैं और कौन सा ऐसा तेज़ तरीन मेथड है जिसकी मदद से हम जल्दी टाइपिंग पर अबूर हासिल कर सकते हैं। अक्सर अदारे स्टूडेंट्स को टाइपिंग सिखाने के लिए ऑफलाइन मेथड का इस्तेमाल करते हैं, जिसकी मदद से एक सॉफ्टवेयर टाइपिंग ट्यूटर नामी सॉफ्टवेयर को कंप्यूटर के अंदर इंस्टॉल किया जाता है और उसकी मदद से आप टाइपिंग सीख सकते हैं। डियर स्टूडेंट्स, ये वाला तरीका भी काफ़ी बेटर है, लेकिन मैं यहाँ पर आपको ऑनलाइन टाइपिंग मेथड के बारे में बताऊँगा, किस तरह से हम इंटरनेट पे जाके टाइपिंग कर सकते हैं। क्योंकि इंटरनेट आजकल हमारे पास दस्तयाब है हर जगह। आप कहीं पर भी, घर में, ऑफिस में या किसी भी जगह पर आप इंटरनेट का इस्तेमाल करते हुए इसको ओपन कर सकते हैं। तो तरीका इसका बिल्कुल सिंपल है। यहाँ पर वर्ड कुछ लिखे हुए हैं। ओपन फायरफॉक्स। फायरफॉक्स इज़ अ ब्राउज़र। हम फायरफॉक्स को ओपन करेंगे और गूगल के अंदर जाके टाइप करेंगे स्पीड टाइपिंग ऑनलाइन। जो भी वेबसाइट हमारे पास ओपन होगी हम उसी वेबसाइट के अंदर जाके अपना काम करेंगे। इसको हम प्रैक्टिकल करके देखते हैं। यहाँ पर मेरे पास फायरफॉक्स ब्राउज़र मौजूद है। फायरफॉक्स के ऊपर डबल क्लिक करके इसे ओपन कर लेते हैं। यहाँ पर आपको दो सर्च बार नज़र आ रहे होंगे। ऊपर वाला सर्च बार फायरफॉक्स का सर्च बार है। यहाँ पर आपने टाइप नहीं करना, आपने यहाँ नीचे गूगल सर्च इंजन के सर्च बार के अंदर टाइप करना है। ये वाला सर्च बार डायरेक्ट गूगल के साथ जो है वो अटैच होता है। यहाँ पर आप टाइप करेंगे स्पीड टाइपिंग ऑनलाइन। टाइप करने के बाद आप इंटर करेंगे। इंटर करने के बाद जो साइट सबसे ऊपर आपके पास अपीयर हो रही है www.speedtypingonline.com, इसके ऊपर आप जस्ट क्लिक करके इसे ओपन कर लेंगे। तो डियर स्टूडेंट्स, कुछ इस तरह से वेबसाइट आपके पास ओपन हो जाएगी। अगर इस वेबसाइट के सबसे ऊपर आप देखें तो यहाँ आपको नीले रंग की एक पट्टी नज़र आ रही है। इस पट्टी को टाइटल बार कहा जाता है। टाइटल बार के अंदर जो है वो आपको पहला बटन होम के नाम से नज़र आ रहा है। इसके साथ टाइपिंग टेस्ट का बटन मौजूद है। इससे अगला बटन लर्न टू टाइप के नाम से है। अगर आप इसके ऊपर अपना कर्सर ले जाते हैं तो नीचे मज़ीद दो ऑप्शंस ओपन होती हैं, जिसमें टाइपिंग ट्यूटर और टाइपिंग लेसन के नाम से बटन्स मौजूद हैं। आपने इस दूसरे बटन के ऊपर क्लिक करना है, टाइपिंग लेसन के ऊपर। जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करते हैं आपको अगले बार के अंदर कुछ लेसन्स जो है वो मिलते हैं। कुछ बटन्स यहाँ पर मौजूद होते हैं। पहले बटन के ऊपर आपको लेसन नंबर 1 लिखा हुआ नज़र आ रहा है। नीचे आपको F और J लिखा नज़र आ रहा है। यही आपका फ़िलहाल मतलूबा लेसन है। आपने एक लेसन को कंप्लीट करने के बाद दूसरे लेसन और फिर आगे रिव्यू 1, ये आपका टेस्ट होगा। इस रिव्यू 1 को आप जो है वो हफ्ते बाद, ये वाले जो ऑरेंज निशान आपको नज़र आ रहे हैं ये आपके टेस्ट होंगे। बुक्स के अंदर ये सारी चीज़ें डिटेल से लिखी हुई हैं। तो आज आप लेसन 1 की प्रैक्टिस करेंगे, अगले दिन आप लेसन 2 की प्रैक्टिस करेंगे और इसी तरह से उसे अगले दिन आप रिव्यू 1 की प्रैक्टिस करेंगे। लेसन 1 के ऊपर क्लिक करने से न्यू बोर्ड जो है वो ओपन हो जाता है आपके पास। यहाँ पर अगर आप ये स्क्रॉल बार नीचे की जानब करें तो कुछ इस तरह से आपको बोर्ड नज़र आता है, जिसके पहले हिस्से में आपको कुछ अल्फाज लिखे हुए नज़र आ रहे हैं। इन अल्फाज में सिर्फ J और
F लिखा हुआ है और नीचे वाले हिस्से में आपको कीबोर्ड बना हुआ नज़र आ रहा है। डियर स्टूडेंट्स, टाइपिंग स्टार्ट करने से पहले हम हाथ रखना सीख लेते हैं। अगर आप यहाँ पर देखें तो आपको राइट हैंड नज़र आ रहा है और यहाँ पर आपको लेफ़्ट हैंड नज़र आ रहा है। दरमियान में आपको कीबोर्ड नज़र आ रहा है। आपके राइट हैंड की 4 उंगलियां बलतरतीब इन 4 बटनों पर होनी चाहिए। अगर आप गौर करें तो यहाँ पर आपको हैंड की इंडेक्स फिंगर जो है वो हाईलाइट नज़र आ रही है और यहाँ पर आपको ये वाला जे वाला बटन भी हाईलाइट नज़र आ रहा है। इंडेक्स फिंगर आप जे के ऊपर रखेंगे, इसके साथ मिडल फिंगर है, मिडल फिंगर आपकी के ऊपर होगी, इसके बाद रिंग फिंगर है, रिंग फिंगर आपकी एल वाले बटन पर होगी और उसके बाद आपकी स्मॉल फिंगर सेमी कॉलम बटन के ऊपर होगी। अंगूठे आपके दोनों हैंड के बड़े स्पेस बटन पर होंगे। इसी तरह ये वाली 4 उंगलियां आपकी बलतरतीब इन 4 बटनों पर होनी चाहिए। अगर आप इस तरह से हाथ रख चुके हैं तो ऊपर बोर्ड की तरफ मतवज्जो हों। यहाँ पर आपको जे पहला वर्ड लिखना है, ये समझाता जाऊँ मैं आपको। पहले जे लिखा हुआ है, फिर उसके बाद स्पेस है, फिर एफ लिखा हुआ है, फिर स्पेस है और 2 दफ़ा जे लिखा गया है। कोशिश करें आप जब हाथ रख चुके हैं तो आप कीबोर्ड अपने की तरफ ना देखें, बल्कि आपकी सारी तवज्जो जो है वो कंप्यूटर की तरफ होनी चाहिए। हाथ रखने के बाद आप इस प्रोसेस को स्टार्ट करें और जो कुछ भी इस बोर्ड के ऊपर लिखा हुआ है आप इसको कंप्लीट करने की कोशिश करें, ख्वाह वो स्लो ही हो। कोशिश करें कि इसमें गलती ना हो। अगर गलती हो तो फिर डिलीट के बटन से आप या बैक स्पेस के बटन से इसको आप ठीक कर सकते हैं। डियर स्टूडेंट्स, जैसे ही आप इसमें लिखना स्टार्ट करेंगे तो ऊपर मौजूद टाइम का कॉलम जो है ये चलना शुरू हो जाएगा और ये अकाउंटिंग करेगा कि आपने कितने वर्ड के अंदर कितनी देर के अंदर इस लेसन को मुकम्मल किया है। फ़िलहाल मैं इसे स्टार्ट करता हूँ। कोशिश करें कि आप धीरे धीरे लिखें, सिर्फ सामने देखें और कीबोर्ड की तरफ तवज्जो ना करें। जैसे भी लिखा जाता है तेज़ या कम, तो स्टूडेंट्स आपने देखा जैसे ही यहाँ पर हमारी राइटिंग जो है वो ख़त्म हुई है हमारा बोर्ड, तो नीचे मौजूद लेसन नंबर 1 का रिज़ल्ट हमारे पास अपीयर हो गया है। इसमें सबसे पहला कॉलम देखें तो ये स्पीड है। स्पीड हमारी 29 WPM मतलब 29 वर्ड पर मिनट ये हमारी रही है। इसके नीचे एक्यूरेंसी है, एक्यूरेंसी 95.1%। याद रहे कि एक्यूरेंसी जो है ये मोस्ट इम्पोर्टेंट चीज़ होती है स्पीड के बाद। यहाँ पर अगर इस तरफ देखें तो करेक्ट लेटर्स आपने कितने लिखे हैं ये नज़र आ रहे हैं, कितने गलत जो है वो इनकरेक्ट हुए हैं, गलतियाँ कितनी आपसे हुई हैं, वो कितनी आपने गलतियाँ ठीक की हैं। हमने चूँकि कोई ठीक नहीं की तो यहाँ पर 0 है। टोटल इसके अंदर कितने लेटर्स मौजूद थे और कितने हमने एरर रेट हमारा जो है वो बना है वगैरह वगैरह, इस तरह की एवरेज आपके सामने आ जाती है। तो स्टूडेंट्स आप इस लेसन को बार बार रिपीट कर सकते हैं। यहाँ पर रीसेट का बटन मौजूद है। इस रीसेट को बटन को दबाने से आपका जो है ये बोर्ड दोबारा से आ जाता है। आप दोबारा से इस पर प्रैक्टिस कर सकते हैं, दोबारा से स्कोर जान सकते हैं। कोशिश करें कि आप कॉपी पेंसिल अपने पास रखें और तकरीबन 5 दफ़ा जो है वो आप इस पर प्रैक्टिस करें और 5 दफ़ा नोट करें कि आपकी स्पीड कितनी वर्ड पर मिनट जो है वो आई है। इसके बाद आप मोर इस पर भी प्रैक्टिस भी करें। जैसे ही आपकी ये प्रैक्टिस अच्छी हो जाती है तो यहाँ गोल दायरा बना हुआ है, इसके ऊपर आप जाके आप अगला लेसन जो है वो इसको ले सकते हैं। टेस्ट आपका जो है वो रिव्यू 1 के ऊपर होगा हफ्ते वाले दिन। इसी तरह से आप अगले हफ्ते ये 3 लेसन जो है वो इनकी प्रैक्टिस करेंगे और उससे अगले हफ्ते आप के लेसन्स इसी तरह बढ़ते जाएंगे।
उम्मीद है कि आपको ये मेथड जो है वो अच्छी तरीके से समझ आ गया होगा। बड़ा ही आसान मेथड है, इसमें कोई इतनी मुश्किल बात नहीं है। अगर किसी चीज़ की आपको जो है वो ना समझ आए तो आप कमेंट्स करके मुझसे पूछ सकते हैं। अगर आप इसको यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं तो कोशिश कीजिए कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ मौजूद बेल का जो है वो आइकन इसको भी आप क्लिक करें। तो अब के लिए आप मोहम्मद अजीम को इजाज़त दें। पाकिस्तान जिंदाबाद।